ये किस किस को पसंद है फ्रेंड, बताइए क्या चीज़ है। जी फ्रेंड, ये देखें फ्रेंड, ये है हनी कॉम्ब, जो कि बहुत ही यमी और टेस्टी लगता है और मुझे तो बहुत पसंद है फ्रेंड। ये देखें, ये देखिए इस तरह का होता है। ये देखें, मुझे बहुत पसंद है फ्रेंड ये हनी कॉम्ब। और ये बिल्कुल स्टिकी स्टिकी सा होता है, जिसको आप खाएं उसके बाद चबा के फेंक दें, बहुत ही टेस्टी लगता है। क्योंकि सर्दियाँ आ गई हैं फ्रेंड, जैसे कि देखें ये हनी मैं अपने घर में लाजमी रखती हूँ अपने बच्चों के लिए, गर्मी सर्दी लाजमी। जो काली मिर्च मैं पीस के इसमें शहद में मिला के रख लेती हूँ, क्योंकि पूरी सर्दी बच्चों को आप रात में सोते टाइम खिलाएं तो सीना गर्म रहता है बच्चों को और सीना ख़राब नहीं होता, खांसी नज़ला जुकाम कुछ भी नहीं होता फ्रेंड। तो इसलिए मैं ये शहद अपने घर में लाजमी रखती हूँ। और सर्दियों में मैं इसमें काली मिर्च जो होती है, गरम मसाले में बड़ी इलायची, उसके जो बीज होते हैं वो निकाल के उसे हल्के से फ्राई करके उसका पाउडर बना के शहद में मिला के जार में रख लेती हूँ छोटी। और इसके अलावा मुझे ये हनी कॉम्ब बहुत ये पूरा था, इसको देखिए आप, मैंने काफ़ी हद तक खा लिया है और इसमें से देखिए शहद भी निकल रहा है। देखिए बिल्कुल शहद, असली शहद का छत्ता नहीं होता, बिल्कुल उस तरह है फ्रेंड। और ये बिल्कुल प्योर हस्बैंड जो है ना शहद की शॉप से लेकर आते हैं, क्योंकि उन्हें शहद की पहचान भी है। और ये इस असली शहद की पहचान यही है फ्रेंड कि आप उसको पूरा साल भी फ्रिज में रखें ना तो वो कभी जमेगा नहीं। मैं आपको इसकी स्टिकी दिखाती हूँ किस तरह की। ये देखें फ्रेंड, आप अंदर से देखें ऐसे कितना प्योर है। और ये कितने टाइम से मैंने फ्रिज में रखा हुआ है। मैं उंगली डालूँगी फ्रेंड, क्योंकि फिंगर वगैरह डालने से ना शहद जो है ख़राब हो जाता है। अच्छा शहद है ना फ्रेंड, आप चम्मच से इस्तेमाल करें, कभी भी उंगली न डालें, इससे ना शहद ख़राब हो जाता है फ्रेंड। और ये तो चले मैंने अपने खाने के लिए लिया है, तो ये मैंने आपको फिंगर से टच करके दिखा दिया है, जो कि बहुत ही यमी और टेस्टी होता है। तो आप बच्चे बड़े सभी खा सकते हैं। और आप चाहें तो सुबह में गर्म पानी में ही मिला के पी सकते हैं शहद के तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, बहुत सारे फ़ायदे हैं फ्रेंड, आप सभी जानते हैं कि अल्लाह ने शहद में कितने फ़वाइद रखे, कितनी बीमारियों का हल है शहद। शहद की बोतल मैं इस तरह से ले आती हूँ। पहले मैं छोटी बोतल लाई थी और ये मैं इस तरह बना के रखी हुई थी मैंने। देखें मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। ये देखें फ्रेंड, ये ख़त्म हो चुकी है। इसमें मैं काली मिर्च जो होती है ना, बड़ी इलायची गरम मसाले के अंदर जो होती है, वो उसको भून के और पीस लेती हूँ। अब ये बोतल जो है ख़त्म हो गई है और अब मैं जो है इसमें से ही आधी जार ये इसमें डाल दूँगी हनी, और फिर इसके अंदर वो जो मिक्स कर लूँगी काली इलायची। ये देखें आप, स्टिकी देखें फ्रेंड्स, कितना स्टिकी है माशाल्लाह। ये देखें, बस इनफ है ये। और उंगली बिल्कुल नहीं डालनी फ्रेंड आपने इसके अंदर ना शहद में इसको। ये देखें फ्रेंड, ये मैंने इसमें इतना हनी डाल दिया है और अब मैं इसके अंदर जो है ना काली इलायची जो होती है गरम मसाले की बड़ी इलायची, उसके बीज निकाल के फ्राई करके इसमें डालूंगी। और मैं अभी आपको दिखाती हूँ कि मैं किस तरह बनाऊंगी फ्रेंड। ये शहद आप बना के रख लें फ्रेंड, अपने फ्रिज में भी रख सकते हैं आप, और ये घर में लाजमी रखें। जैसे कि सर्दी है फ्रेंड, इसमें तो लाजमी आप ये शहद जो है ना इस तरह काली इलायची के जो बीज है फ्राई करके लाजमी बना के रखें। और जिससे ये बच्चों का सीना जो है ना फ्रेंड कभी भी ख़राब नहीं होगा, पूरी सर्दी बच्चों का सीना अच्छा रहेगा, खांसी भी नहीं होगी और बच्चे बड़े सभी इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये तो नेचुरल है, इसका कोई नुकसानदेह भी नहीं है फ्रेंड शहद। तो इसलिए आप भी चाहें तो बना के रख सकते हैं घर के अंदर। और सर्दियों में तो सर्दियाँ आ गई हैं फ्रेंड, तो सर्दियों में तो लाजमी बना के रखें फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड, अब मैं आपको दिखाती हूँ मैं किस तरह इसमें डालूँगी और मैं ये शहद बनाऊँगी। ये है बड़ी इलायची जो कि गरम मसाले में होती है, ये आप गरम मसाले से भी निकाल सकते हैं। और इसको आप तोड़ के इसके बीज निकालें। देखिए, ये देखिए फ्रेंड, ये होते हैं इसके बीज, आपने इसे फ्राई करना है। सारी जो ताकत है ना, जो गरम होते हैं वो ये बीज ही होते हैं। इसको आप निकाल लें
इसके बीज जो है मैंने निकाल लिए हैं। फ्राई पैन जो है ये मैंने हल्की आंच पे रख दिया। आंच हमने तेज़ नहीं करनी, बिल्कुल हल्की। बिल्कुल हल्की आंच पे फ्रेंड मैं इसको फ्राई करूँगी। और जब ये हल्का हल्का ये जब फ्राई हो जाएगा तो फिर मैं इसे पीस लूँगी, इसका पाउडर बना लूँगी फ्रेंड। तो चले मैं इसको जल्दी से फ्राई कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड, ये मैंने बिल्कुल लाइट से जो है फ्राई कर लिया है। फ्रेंड ये देखिए, ये हल्के हल्के से मैंने फ्राई कर लिए हैं। और अब मैं इसे इमाम दस्ते में कूट लूँगी, बिल्कुल बारीक बारीक पाउडर बना लूँगी। अब मैं इसको बिल्कुल बारीक सा ना, देखें कितनी जल्दी पीस रहा है। देखें फ्रेंड, क्योंकि ये कड़क हो गए ना, फ्राई हो गए, तो इसको बहुत जल्दी से ये पाउडर भी बन जाएगा अच्छे से हमारा। ये बिल्कुल देसी नुस्खा है, आप ये ज़रूर ट्राई बना के रखें सर्दियों में फ्रेंड। जी फ्रेंड, ये देखिए मैंने कितना बारीक इसका पाउडर बना लिया है फ्रेंड। और ये देखें, बस यही पाउडर जो है बड़ा कमाल का हमारा फ़ायदेमंद पाउडर है फ्रेंड। ये देखा आपने मैंने किस तरह बड़ी इलायची ली है गरम मसाले की, उसके बीज को फ्राई करा, उसका मैंने इतना बारीक इसका इमाम दस्ते में पाउडर बना लिया फ्रेंड। और अब मैं इसको शहद के अंदर ऐड कर दूंगी फ्रेंड। मैंने इसमें मैं डाल दिया है और खुशबू इतनी अच्छी आ रही है फ्रेंड। इसके जो बीज होते हैं ना, इस इलायची की खुशबू बहुत ही प्यारी होती है, बहुत ही अच्छी होती है। जी फ्रेंड, ये देखें, ये मैंने इसमें पाउडर कितने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और आप शहद का कलर भी देख सकते हैं कितना चेंज हो गया है। और ये देखें, ये अबिया है ना, अबिया को बहुत पसंद है फ्रेंड। ये कोई नुकसानदेह भी नहीं है, बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। मेरी बेटी माशाल्लाह खाती है बहुत शौक से। ये फ्रेंड वैसे तो आपको बाज़ार में भी बना हुआ मिल जाते हैं, मिल जाएगा अगर आप लेंगे, बोलेंगे उन्हें, तो शहद वाले जो शॉप होती है वो आपको बनाया भी दे सकते हैं। लेकिन अगर आप घर में बनाएंगे तो घर की बिल्कुल ही खालिश होगी। बाहर की हम कोई गारंटी नहीं ले सकते कि उसमें प्योर होगा नहीं होगा या कितना मिला होगा। तो ये कि आप घर में थोड़ी सी मेहनत करके बना लें फ्रेंड, तो ये कि बहुत अच्छा बन जाता है और काफ़ी चल भी जाता है फ्रेंड। तो ये मैं तो इस तरह फ्रेंड हर सर्दी फ्रेंड इसी तरह बना के मैं घर में रखती हूँ फिर अपने बच्चों के लिए। और अब मेरे हस्बैंड भी यूज़ करते हैं, मैं भी यूज़ करती हूँ, मैं बच्चों को भी यूज़ कराती हूँ। हो सके तो फ्रेंड आप भी सर्दियों में इस तरह शहद बना के लाजमी रखा करें, ताकि जो है बच्चों का भी सीना ख़राब ना हो और बड़ों का भी ना हो और खांसी वगैरह नज़ला जुकाम कुछ ना हो फ्रेंड। भाई छोटी सी वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाई थी फ्रेंड, कैसी लगी आपको? अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा फ्रेंड। और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा फ्रेंड। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।